ये बारिश में भीग भीग कर जो है रोज ही एक ठो नया जो है तोता पलवा लाते हैं। पहले खांसी हुआ, फिर जुकाम हुआ, फिर बुखार आएगा, उसके बाद वाईफाई होगा। एक तो तुम्हारी अंग्रेजी हमें जरूर बीमार करेगी। वो टाइफाइड होता, टाइफाइड। ऐसे ही पकड़े हैं भाई, तो बोल रहे हैं कि कल को टाइफाइड होगा, फिर 15-20 दिन के हमरा मत बरसात पर नहीं जा पाएंगे, वहाँ पर नहीं जा पाएंगे, वहाँ कलग लाल हुआ पड़ा पे खुद ही रोएंगे कि पगली हमरा नुकसान हो गया, हमरा नुकसान हो गया, हमरा नुकसान। बस करो, बस करो, बस करो। ज्यादा इतने सवाल जवाब मत करो पगली। हमें समझ में आ गया, अब हम बारिश में नहीं भीगेंगे। वैसे भी हमारी हालत इतनी ज्यादा ही खराब हो रही है। भाई तो देख